Hello bachcho, let's see this question. H2O liquid is in equilibrium with H2O vapor. The equilibrium constant, that is Kp, for the above process is 0.75. Calculate vapor pressure of the water liquid. ठीक है, यहाँ पे आपके पास देखिए ऑप्शंस में दिया हुआ है वेपर प्रेशर इज इक्वल्स टू 1 atm, 0.75 atm, 0.50 atm एंड ऑप्शन डी सेज नन ऑफ दीज. वेपर प्रेशर के बेसिकली हमारे पास तीन वैल्यूज दिए हुए हैं, 1 atm, 0.75 atm एंड 0.50 atm. चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं बच्चों. और सबसे पहले तो ये देखते हैं कि इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमारे पास कौन से की कॉन्सेप्ट की जानकारी होनी चाहिए. देखो ये जो सवाल है बच्चों, ये बेसिकली हमारे पास इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का सवाल है. इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के बारे में हमें पता होना चाहिए. नाउ एज वी टॉकिंग अबाउट केपी, है ना, केपी के बारे में हम बात कर रहे हैं. और हमारे पास जो इक्विलिब्रियम दिया हुआ है बच्चों, वो किस चीज का दिया हुआ है. देखिए इक्विलिब्रियम है आपके पास H2O लिक्विड इज इन इक्विलिब्रियम विद H2O वेपर, राइट. ये हमारे पास इक्विलिब्रियम गिवन है. अब देखो जब आप केपी की मतलब केपी का इक्वेशन लिखते हो तो उसमें आप सिर्फ और सिर्फ गैसियस कंपोनेंट्स को यूज करते हो बिकॉज दिस इज रिलेटेड विद प्रेशर. ठीक है. तो हमारे पास H2O लिक्विड और H2O वेपर जो है इक्विलिब्रियम है, बट एक्चुअल में जो वेपर फेज में है वो तो सिर्फ H2O वेपर है ना. तो लेट्स से कि इसका प्रेशर है P, और Kp को जब हम लिखेंगे तो यहाँ पर यही हो जाएगा कि प्रेशर ऑफ H2O, बाकी डिवाइडेड बाय, अब H2O तो H2O लिक्विड वाला तो लेंगे नहीं क्योंकि उसकी कंसंट्रेशन को या फिर प्रेशर को हम यूनिटी कंसिडर कर लेते हैं. सो दैट इज वाई Kp इज इक्वल्स टू PH2O, और ये PH2O वेपर में है. तो हमारा Kp का या फिर PH2O को इस तरह से लिख सकते हैं हम कि PH2O इज इक्वल्स टू Kp एंड दैट इज इक्वल्स टू 0.75 atm. यही हमारे पास जो है सीवी वैल्यू आ जाएगी. और हमसे पूछा भी यही है कि कैलकुलेट वेपर प्रेशर ऑफ वाटर लिक्विड, है ना. वेपर प्रेशर निकालना है ना बेसिकली कि वेपर प्रेशर लग कितना रहा होगा जो लिक्विड वाटर है उसके ऊपर. तो उतना ही प्रेशर लग रहा होगा जितना वेपर प्रेशर होगा आपके पास H2O का, यानी H2O जितना प्रेशर एक्सर्ट कर रहा होगा. सो द करेक्ट आंसर विल बी ऑप्शन 2. आई होप यू अंडरस्टूड दिस वेल. ऑल द वेरी बेस्ट.